Okay. So first students want me to, good morning, am I audible? Yes, sir. Yes, okay. Sir. Now, you know, many students were telling ki, sir, wo problem solve karke batao. From the edge of a cliff 2000 meter high, a stone is thrown. Mujhe ek baat batao, how many of you want it? Sir, me. Nee, everyone, then other also want. Aisa problem maine kiya hai. I have done this problem. I don't know why you are unable to solve. Dekho. From the edge of a cliff 2000 meter high. All right. First case mein stone is thrown horizontally with a speed of meter per second. Let us say this point is A. And it falls. There is a certain distance B. Second case mein 15 meter per second up the horizontal, 30 degrees. Third case mein 15 degrees down the horizontal. In each case, they want how much time it takes. Is this clear? Main first case karta hu pehle. Is this clear to all? Yes. Yes, sir. Yes, sir. So first case, horizontal wala case kar raha hu. So y motion from A to B. Kitna easy tha, I don't understand. Remember, this is horizontal, this is ux. Alright, x direction mein 15 meter per second. Initial, tell me, what will be sy, then uy, then jay, and ty. Kya likho xy ke badle? Y direction mein kitna distance travel kiya usne? Sir, zero. Y direction में zero. Okay. Remember, y direction में zero कब होता है मालूम है? जब ऐसे ऐसे यहाँ पे आके गया A to B. Then y direction में zero, x direction में R. In this case, S x equal to R, S y equal to zero. लेकिन अगर ऐसा केस है, नीचे जा रहा है h below. तो sir -2000. हाँ? -2000 क्या पता अगर ऊपर फेंका होता यानी इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी अगर ऊपर होती तो -2000 आता. हमने क्या ऊपर फेंका क्या? Have I thrown in the vertical upward direction? It is, isn't it like drop? क्योंकि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी मतलब व्हाट इज इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी? व्हाट इज इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी? अरे व्हाट इज इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी? uy. जब हम किसी चीज को ड्रॉप करते हैं तो व्हाट इज इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी? जीरो. हाँ तो इट इज जीरो ना. ux इज 15 बट uy इज, दैट मींस इट इज नॉट थ्रोन अपवर्ड्स. अपवर्ड नहीं फेंका है तो sy विल बी 2000. ay बिकॉज़ इट इज नॉट थ्रोन अपवर्ड इट विल बी प्लस 10 एंड ty विल बी t एंड s इक्वल टू uc प्लस हाफ at स्क्वायर. Sy equal to uyt plus half ayt square. Sy कितना 2000. Uy कितना 0. Plus half ay कितना 10. And t square. ये t कैंसिल आ गया. T square is 400. T will be 20 seconds. First part का कितना इजी था ये? कितना इजी था? 20 seconds. 3 marks इधर इसमें मिलते थे. 3 marks. अरे बॉडी को ऊपर फेंकते हैं ना तो एक्सेलरेशन नेगेटिव. ऊपर नहीं फेंका या ड्रॉप किया या नीचे फेंका, इन दैट केस ए इज पॉजिटिव. ए वाई इज प्लस 10. ये समझ में आया क्या? यस सर. ओके, अभी मेरे को बताओ, तुम लोग बताओ, नाउ आई थ्रो इट अप द हॉरिजॉन्टल. ये ब्लू से कर देता हूं 30 डिग्रीज. ऑलराइट, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आएगा, इसे मिटा देता हूं. चलो, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आएगा 15 cos 30, बट वर्टिकल कंपोनेंट अपवर्ड है, कैन यू सी 15 sin 30. तो यहां पे मुझे बताओ व्हाट विल बी sy. uy
AY and TY. Second केस में, this is second. SY कितना लिखूं? What value of SY? Now it is initially vertically upward. Eh? It is not dropped or thrown downwards. What will be SY? So -2000. That is right. देखो मैं बताता हूँ. यहाँ से यहाँ तक SY becomes zero. लेकिन उसके नीचे जा रहे. So it will become negative. And UY? What about UY? Sir, 15 sine 30. That is right. What about the AY? Sir, negative. What negative 10? What negative 10? Because it is. G2? Yes, sir. Negative 10 or positive 10? Negative. Negative is right. देखो मैं कभी कभी कंफ्यूज करूंगा, अपना आंसर चेंज मत कर देना. डिवाइस टी टू लेट्स सी, दिस वाज टी वन लेट्स सी. और कैन यू अप्लाई अगेन फॉर्मूला एस इक्वल टू यू टी प्लस आर पी टी स्क्वायर. ऑल राइट. एंड थर्ड में, थर्ड लेट मी डू इट. यहां पे इट इज थ्रोन लाइक दिस. सो दिस इज 30, so this will be 15 cos 30 and this will be 15 sin 30. Third case mein koi mujhe batayega what will be SY, UY, AY, TY. Bolo. SY kitna hoga? Third case mein SY? No, it is not thrown upwards. Remember one thing. So, sir, it is 2000. Minus 2000 or plus 2000? Plus. So plus. UY? What will be UY? So is it 15 sin 30? 15 sin 30. What about AY? Sir, positive. Positive. And TY is TP. Apply the formula. मुझे याद है जीतू को मैंने पूछा था तो जीतू ने बोला था कि सबसे ज्यादा टाइम लेगा ऊपर जब फेंकेंगे तब, उसके बीच वाला टाइम लेगा हॉरिजॉन्टली, सबसे कम टाइम में नीचे आ जाएगा व्हेन यू आर थ्रोइंग डाउनवर्ड्स. याद है जीतू तुमने ये सवाल जब मैंने किया था तो तुमने तीन आंसर दिए थे, तो टाइम के बारे में इतना बता सकता हूँ. तो ये सेम प्रॉब्लम तो पूछा है मैंने एग्जाम में, वैल्यूज चेंज की खाली, ये सब इसी तरह से मैंने सॉल्व किया था. यू आर नॉट पुटिंग डीप अंडरस्टैंडिंग एंड ट्राइंग थिंकिंग अबाउट इट. आई डोंट लाइक दिस. हाँ ये आना चाहिए था कि नहीं बताओ तुमको? ये मैंने सेम प्रॉब्लम किया था कि डिफरेंट प्रॉब्लम किया था? सर सेम. तो फिर एवरीबॉडी वाज क्लियर कि सर ये क्या पूछ लिया आपने, क्या डेंजरस प्रॉब्लम पूछ लिया. मैंने खाली वैल्यूज चेंज की. इनफैक्ट आई हैड लाइक दिस वन फिर इधर इधर बाय मैं टू और इधर थ्री, वन टू थ्री एक ही टाइप इसमें सॉल्व किया था. याद है आपको? यस सर. तो फिर व्हाई यू आर नॉट डूइंग इट? मिटाऊं? तीनों करोगे अपने आप अभी पूरा कंप्लीटली? यू वांट मी टू डू कंप्लीट कैलकुलेशन? बोलो. इधर आएगा, नो सर अंडरस्टूड. इधर आएगा माइनस 2000 इक्वल टू 7.5 t2 माइनस 5 t2, ये माइनस 5 t2 स्क्वायर, इसको सॉल्व करना होगा. और इधर आएगा 2000 इक्वल टू 7.5 t3
प्लस फाइव टी स्क्वायर, टी थ्री स्क्वायर, इधर से टी थ्री आएगा, ये फर्स्ट, ये सेकंड और ये थर्ड, अभी भी बाउंसर है कि समझ में आया है? माज माज सर समझ गया। अरे लेकिन तुम ये तुम उस दिन नहीं थे क्या ये प्रॉब्लम किया था तो? सर नहीं, कहाँ गए थे? अरे जो थे सर, उनको भी नहीं आता है तो तुम नहीं थे तो क्या फर्क पड़ता है? जो थे उस दिन उनको भी नहीं आता है। ये मैंने बोला था ये टिपिकल प्रॉब्लम ले रहा हूँ, इसमें तीनों केस होंगे। तो जीतू ने मुझे बोला था सर टाइम सबसे ज्यादा लगेगा जब आप ऊपर फेंकेंगे, टाइम बिटवीन लगेगा जब हॉरिजॉन्टल फेंकेंगे, और सबसे फास्ट आएगा जब नीचे ऐसे जोर से फेंकेंगे। तो और फिर मैंने तीनों के टाइम के आंसर भी निकाले थे, और वही प्रॉब्लम मैं दे रहा हूँ एग्जाम में, तो वही प्रॉब्लम में सब गड़बड़ कर रहेगी। सर ये तो करो, सब करो, सब मार्च तो ठीक है, मार्च कल ही बोल रहे थे मेरे को सोल्यूशन बताओ, मार्च बराबर ना, मार्च तुम बोल रहे थे ना मेरे को सोल्यूशन। तो मैं भी सोचने लगा कि आखिर हुआ क्या, किसी को आया क्या, मेरे को चेक करना बाकी है प्रॉब्लम। एनीबडी गॉट लाइक दिस, किसने ऐसे किया कि द वे आई हैव डन नाउ? ओम तुमको आया था ये प्रॉब्लम कि नहीं? ओम मिस्ट्री सर आई हैव ट्राइड बट आई डोंट नो द, अरे यार आई डोंट लाइक। अच्छा सेकंड भी करके बताऊं क्या कि सेकंड आ गया था? सो सेकंड इट वाज सम डायरेक्ट फार्मूला, हां y = x tan थीटा वाला। अच्छा टाइम और ये वेलोसिटी विद विद हिट्स, ये तो मैंने एक पार्ट किया, दूसरा और तीसरा भी चाहिए ना आपको? कैसे किया मैंने वो बताऊं? सर नाउ अंडरस्टूड सर। नहीं सेकंड पार्ट, हाउ द वेलोसिटी विद व्हिच इट हिट्स द ग्राउंड, मैं एक पार्ट बता रहा हूं, सेकंड और थर्ड यू विल डू ऑन योर ओन। देखो वेलोसिटी विद व्हिच इट हिट्स द ग्राउंड इन द फर्स्ट केस, सेकंड पार्ट वेलोसिटी ऑफ हिट। Tell me, यहाँ पे horizontal velocity will remain constant, it will remain Vy will be equal to 15 cos 30, it won't change because horizontal velocity always remains constant. So, in all the three cases, remember, in all the three cases, horizontal, नहीं 15, क्योंकि horizontal है, ये first case में है, in the first case, it is With 15 meter per second, ऐसा है ना? एक मिनट, ऐसा है कि कुछ चेंज है? ओ बच्चे लोग, 15 है तो horizontal velocity throughout remains constant. Horizontal velocity never changes. So at the time of hit also it remains the same. ओ, yes sir. If this, हाँ, and y motion. अभी what is u x? Sorry, ये v x बोलो यार. कोई बोलता ही नहीं, वी एक्स ना, वी एक्स इज 15, नाउ वी वाई वी हैव टू फाइंड, सो अप्लाई द फॉर्मूला, व्हाट इज यू वाई, यहाँ पे व्हाट इज द इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी, ए वाई पी वाई एंड वी वाई। चलो मुझे बताओ यू वाई कितना लिखूं यहाँ पे, वाई मोशन फ्रॉम ए टू बी, व्हाट इज द इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी एट ए, इनिशियल वेलोसिटी इन द वाई डायरेक्शन एट ए इन दिस केस? सर जीरो, जीरो ए वाई बिकॉज इट इज नॉट थ्रोन अप, तो व्हाट इज ए वाई? पॉजिटिव जी, पॉजिटिव टेन। और टी वाई हमने निकाला था ना, कितना आंसर आया था यहाँ पे सर? सर सिंस इट इज नॉट थ्रोन अपवर्ड सो इट विल बी जीरो नो सर, जी ग्रेविटी। इफ यू डोंट थ्रो अपवर्ड एंड ड्रॉप समथिंग लाइक दिस विद जीरो वेलोसिटी, एक्सेलरेशन विल बी जीरो, यू आर थ्रो पुटिंग टुवर्ड्स द ग्राउंड, एक्सेलरेशन इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन इज जीरो, ए एक्स इज ऑलवेज जीरो, बट ए वाई इज आइदर प्लस 10 और माइनस 10, ए वाई इज नेवर जीरो। यस सर, क्या बोल रहा है यार, वी वाई इज वी वाई,
equal to u के, तो v y equal to u y plus a y t. v y u y कितने हैं 0 plus a y कितने हैं 10. हाँ अभी देखो यह 15 और ये है. Anybody can tell me how to find the resultant? Resultant of these two velocities कैसे निकालेंगे? V resultant in the first case. Anybody remembers one formula I have given you? Pythagoras theorem. ये देखो 15 meter per second right में और 200 meter per second downward. Anybody remember the formula which I had given? Yes, sir. The VR square is equals to 15 square plus 2000 square. And therefore, VR1 will be root of 15 square plus. आपको allowed है calculator use करना right now. I had told you that you can use calculator. This will be 200.56. बहुत थोड़ा सा चेंज आएगा. And suppose this angle with the horizontally suppose theta. Tan theta will be equal to 200 upon 15. This will be 13.33. इसको मैं सिखाऊंगा बाद में कैसे निकालना. Answer is 85 degrees 42 minutes. ये भले इसके marks नहीं काटूंगा मैं. खाली tan theta equal to इतना लिखोगे ना तो भी मैं marks दे दूंगा आपको. So this is what is. अब मैं ना लाल में बदलता हूँ कैसे दिखाना इस answer को. That means this velocity is velocity with which it hits. Will be equal to 200.56 meter per second and inclined at an angle of 85 degrees 42. But 85 degrees 42 minute नहीं लिखोगे तो चलेगा. Horizontal velocity never changes. Keep that in mind. Horizontal velocity जो होगा अगर 15 cos 30 को तो इधर भी 15 cos 30 लिखने का. इधर 15 sin 30 को तो इधर भी 15 sin 30 लिखने का. It will never change. Which velocity never change? Horizontal. हाँ. ये मालूम पड़ा आपको? I think ये थोड़ा difficult लग रहा होगा ना. क्या किया सर आपने ये? मैं ऐसे बता देता हूँ आपको. कोई आदमी है ना, कोई आदमी 3 meter इधर जाता है 3 meter और फिर वहां से 4 meter ऊपर चढ़ जाता है. कोई बोलेगा कितना गया यहाँ से, कितना गया, तो दिस इज नथिंग बट 5 meter. डोंट यू एग्री? यहाँ से 3 गया और यहाँ से 4 गया, तो एक्चुअली उसने टोटल डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी इज 5 meter. और ए बी का आंसर कैसे निकालेंगे? रूट ऑफ 3 square plus 4 square. तो उसी तरह से 15 इधर 200 इधर, तो रिजल्टेंट विल बी रूट ऑफ 15 स्क्वायर प्लस 200 स्क्वायर. तुम लोग को मैं प्रॉब्लम करा रहा हूँ वैसे ही प्रॉब्लम दे रहा हूँ. आई एम नॉट आस्किंग डिफिकल्ट प्रॉब्लम. आई एम गिव व्हाट प्रॉब्लम आई हैव टॉट. खाली वैल्यू चेंज किया और मैंने प्रॉब्लम दिया. एंगल भी शायद 30 degrees ही रखा था उसमें, उस प्रॉब्लम में. किसी को भी याद आया क्या ये प्रॉब्लम किया था मैंने ऐसा? Anyone remembers? हाँ? Yes sir. और लिखा है, लिखा हुआ मिलेगा तुम्हारे नोट्स में कि नहीं? तो
थर्ड पार्ट एक और पार्ट है व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ द स्टोन आफ्टर 6 सेकंड इन ईच केस आफ्टर 6 सेकंड इन ईच केस मैं एक केस करता हूं खाली velocity after 6 seconds I can only understand Hussain Dagina I think Burgess bhi tha tabhi ye sab kiya tha tabhi Burgess tum the kya jab ye problem kiye the maine pehle Burgess sir ye wala mujhe malum nahi tha main notes bhi check kiya baad mein usme nahi malum pada chalo theek hai what is the velocity after 6 second tell me 0 second pe yahan tha to 6 second mein idhar kidhar aa gaya hoga kyunki yahan pe 20 second mein yahan pahunch gaya tha to 6 second mein idhar kidhar hoga so tell me what is the velocity horizontal velocity after 6 second कितना होगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितना होगा आफ्टर 6 सेकंड सपोज यहां पे पहुंच गया लेट्स से पॉइंट इज पी आफ्टर 6 सेकंड तो यहां पे हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितनी होगी सर रिमेन कांस्टेंट 15 मीटर पर सेकंड वैल्यू बोलो ना वैल्यू 15 मीटर पर सेकंड 15 मीटर पर सेकंड बिकॉज़ इट रिमेन्स कांस्टेंट Throughout motion will not change. मतलब after 2 seconds, 3 seconds, 5 seconds, 8 seconds, it will remain same. Now tell me, what is u y? A y, b y, and a और क्या है? V y. Value बताओ. U y कितना है? From A to P. Y motion from A to P. What is the initial vertical velocity at A? Zero. Zero. ये तुरंत ना चाहिए एक ही अफीफी आंसर दे रहा है मेरे को. What about AY? So positive. Plus 10. What about TY? How much time it is taken to travel from A to B? A to B में कितना time लिया है? कितना टाइम है ये क्या है ये क्या है ये क्या है ये ठीक वी बाय हमको ढूंढना है तो वी गुड यू प्लस ए डी वो बी वाई कितना है बी वाई पता नहीं हमको यू वाई इज जीरो ए वाई इज 10 एंड टी इज 6 तो बी वाई इज 60 हाउ टू गेट द आंसर आफ्टर 6 सेकंड आफ्टर 6 सेकंड का आंसर कैसे ढूंढो After 6 second velocity कैसे निकालूं? Velocity after 6 second in the first case. It be equal to what? What plus what? मुझे इतना बताओ. So velocity after 6 second will be 60 square plus 15 meter per second square. का root का रूट बोला नहीं है स्क्वायर है रूट बोला नहीं ना तुमने भर गया ऑफिस सर आई सेड v6 स्क्वायर हां v6 स्क्वायर इज ओके ठीक है This angle is supposed theta 1.
ये अभी जरूरत नहीं है इसकी टेंशन लेने की, ये 75.97 नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, वो टेन थीटा तक लिख लेगा, टेन थीटा वन। अब मैं एक कंडीशन कंपलसरी बोलता है, एवरी वन ऑफ यू विल हैव टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम कंप्लीटली एंड सबमिट इट टू मी, इज दिस क्लियर? Oh. Yes. Yes. एक ही प्रॉब्लम बार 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 कराते रहेंगे, फिर बोलते हैं सर आता नहीं, जैसे ही प्रॉब्लम बोलेंगे तुम सॉल्व करो सर आता नहीं हमको, दैट इज नॉट गुड। मेरे को 10 बार पूछो सर ये स्टेप सर वो स्टेप समझ ही नहीं आया सर हमको, ये आपने ये क्यों लिखा सर वो क्यों लिखा, बोलो ना तो आपको एग्जाम में ट्रबल नहीं आएगी फिर वो। अभी भी है कुछ डाउट इसमें? ओम, भर्गेश, हुसैन, जीतू, प्रिशा, नो सर, ओके। अभी हम लोग जाएं रिलेटिव वेलोसिटी के ऊपर कि इसी को कंटिन्यू करके सेकंड पार्ट भी करके बताऊं, थर्ड पार्ट भी करके बताऊं, जो तुम लोग बोलो वैसा। बच्चों, डियर बच्चे लोग, सेकंड पार्ट भी करूं क्या इसका? नो सर। Everybody has to compulsory send it to me by today evening. एक बार फिर से कॉन्सेप्ट ऑफ रिलेटिव प्लीज अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट समझना फिर एक फॉर्मूला दूंगा मैं। देखो ध्यान से देखो, ये 100 देखिए से ट्रेन ए 100 किलोमीटर पर आवर, ये दिख रहा है ना सबको 100 किलोमीटर पर आवर विजिबल? यस सर, यस सर, ओके। देन से ट्रेन बी वापस से मैं यही करता हूँ 60 किलोमीटर पर आवर, यहाँ पे कोई पर्सन खड़ा है सी, यहाँ पे पर्सन सी खड़ा है रास्ते पे खड़ा है, तो उसको ए की स्पीड 100 लगेगी, बी की स्पीड 60 लगेगी, एग्री? एग्री? यस सर, ओके। नाउ एक पर्सन अंदर है बी के अंदर, उसको ए की स्पीड क्या लगेगी? 40। ओरली बताओ, ये 100 है 60 है तो उसको क्या लगेगा, ए इज गोइंग फास्टर और स्लोअर? फास्टर बाय 40। कितना कितनी स्पीड से फास्ट जा रहा है? 40 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे हम लोग क्या बोलेंगे मालूम है, वेलोसिटी ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी, वी ए बी का मतलब वेलोसिटी ऑफ ए विथ डब्ल्यू आर टी यानी विथ रिस्पेक्ट टू, इट इज अलाउड इन बोर्ड, डब्ल्यू आर टी लिखना मतलब विथ रिस्पेक्ट टू, मैथ्स में तो बहुत आएगा तो डब्ल्यू आर टी लिखना है आपको विथ रिस्पेक्ट टू बी। आपने क्या किया, वॉट माइनस वॉट यू गॉट 40, खाली इतना बताओ, वॉट माइनस वॉट यू गॉट 40? 100 माइनस 100, 100 क्या है, 100 इज बी ए और 60 yes, क्या है, तो बी ए विल बिकम 100 माइनस 60 इक्वल टू 40 एंड पॉजिटिव आंसर आया, मतलब आपने ये जो डायरेक्शन पॉजिटिव पॉजिटिव लेते राइट का डायरेक्शन पॉजिटिव ले देते राइट का डायरेक्शन पॉजिटिव तो ये भी टुवर्ड्स राइट ही है, अगर नेगेटिव आता तो हम लोग इसको लेफ्ट कर देते। नॉट क्लियर और क्लियर? क्लियर। इसका मतलब क्या, जो जो भी विथ रिस्पेक्ट टू आता है ना विथ रिस्पेक्ट टू जिसका भी उसको नेगेटिव बना देने का मेक नेगेटिव, जैसे वेलोसिटी ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू पी विल बी व्हाट माइनस व्हाट विथ रिस्पेक्ट टू पी, क्या करूं इसको, वेलोसिटी ऑफ बी विथ वेलोसिटी बी माइनस वेलोसिटी पी, दैट इज राइट। इसका मैंने आपको सॉल्यूशन बताया था, व्हाट इज द डिस्टेंस बिटवीन देम आफ्टर वन आवर, आफ्टर वन आवर, तो यहाँ पे हमको क्या करना मालूम है, बी को रेस्ट पे ले आए हम लोग, बी को कैसे ले आए रेस्ट पे, माइनस 60 आया इधर माइनस 60 डाला, सुनो ध्यान से, बी को रेस्ट पे लाने के लिए क्या कर देगा, थियोरेटिकल ऐसा अज्यूम करो कि इसको 60 किलोमीटर पर आवर यहाँ पे डाल दिया, तो बी आ गया रेस्ट पे और यही 60 वहां पे डालो
तो इसका मतलब क्या, ए इज मूविंग टुवर्ड्स राइट विद अ वेलोसिटी ऑफ 40 किलोमीटर पर आवर और बी वहीं बैठा है चुपचाप बैठा है देख रहा है। एक घंटे बाद कहीं भी इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया आफ्टर 40 किलोमीटर, तो दैट मींस कहने से ए इज अहेड ऑफ बी बाय 40 किलोमीटर। यस सर। ओके तो ये वन वे ऑफ सॉल्विंग। अब है ना कोई बोलेगा सर अभी समझो ए को रेस्ट में लाके दिखाओ आप और आंसर सेम लाके बताओ कि आंसर सेम है ए इज अहेड ऑफ बी बाय 40 किलोमीटर। ए को रेस्ट पे लाओ आप सर, हाँ अपने हिसाब से मत करो हमको भी बताओ। हम लोगों ने सपोज उल्टा किया ए इज 100 बी इज 60 तो वेलोसिटी क्या लिखूं यहाँ पे, ए को रेस्ट पे लाना है तो क्या लिखूं, व्हाट शुड आई राइट, वी ए बी या वी बी ए, वी बी ए वेलोसिटी ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए विल बिकम व्हाट वी बी माइनस वी ए दैट मीन 60 माइनस 100 दैट मीन माइनस 40। ओहो व्हाट डज माइनस साइन इंडिकेट, देखो ये मैंने पॉजिटिव लिया था 60 ये राइट डायरेक्शन पॉजिटिव लिया था 100 राइट डायरेक्शन माइनस तो फॉर्मूले का माइनस है तो 60 माइनस 100 बिकम माइनस 40 मींस व्हाट दैट इंप्लाइज द डायरेक्शन चेंजेस बी इज या गोइंग टुवर्ड्स लेफ्ट बाय 40 किलोमीटर पर आवर दैट मींस इन 1 आवर बी विल ट्रैवल व्हाट डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा। ए को रेस्ट पे ले आया हूं, ए रेस्ट पे अभी है ए यहाँ पे बैठा है बी यहाँ पे 40 किलोमीटर पर आवर चल रहा है तो बी कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा एक घंटे में, अरे 40 किलोमीटर पर आवर एक घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, अरे 40 किलोमीटर पर आवर एक घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा 40 किलोमीटर एक घंटे में, तो एक घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा बी 40 किलोमीटर टुवर्ड्स लेफ्ट। यार बोलो ना प्लीज, दैट मींस ए वही रहेगा और बी यहां पहुंच जाएगा दैट मींस अगेन आई कैन आई से दैट ए इज अहेड ऑफ बी बाय 40 किलोमीटर, चाहे इस मेथड से करो चाहे इस मेथड से करो, ये खाली बीच में रखा है ऐसे बी ए इज अहेड ऑफ बी by 40 किलोमीटर irrespective of whatever method you do you will get the same answer, a को rest पे लाओ या b को rest पे लाओ, v b a करो या v a b करो answer will remain the same। एक बार फिर से बताता हूँ, देखो देखो situation ऐसी है कि there is a train a there is a train b, train a 100 पे जा रही है train b 40 पे जा रही है 60 पे जा रही है। अब पहले तो हम लोग देखेंगे बी को क्या लगेगा, ए इज गोइंग फास्ट बाय 40 किलोमीटर, बाहर रास्ते में होगा तो उसको ए की 100 लगेगी बी की 60 लगेगी, लेकिन अगर बी में कोई आदमी बैठ के देखेगा ए को तो उसको लगेगा 40 किलोमीटर पर आवर से जा रहे, लेकिन ए को अंदर कोई देख के बी को लगेगा क्योंकि बी इज गोइंग स्लो मतलब उसको लगेगा बी स्लो स्लो जा रही है पीछे पीछे जा रही है तो उसको लगेगा ऐसे बी इज गोइंग बिहाइंड बाय 40 किलोमीटर पर आवर। इज दिस क्लियर? यस सर। Yes, अच्छा एक बात बताओ, ये भी 100 ये भी 100 तो क्या होगा, दोनों का 100 होगा तो क्या होगा सर, बोथ विल कवर इक्वल डिस्टेंस ओनली, नहीं व्हाट विल अपीयर, ए को बी का क्या लगेगा, बी के अंदर ए को क्या लगेगा सर, 0 किलोमीटर पर आवर, व्हाट इज 0 किलोमीटर पर आवर मींस व्हाट, रेस्ट, सिंपल रेस्ट। अरे ए और बी वाले आपस में हाय कल मिलते ये करते वो करते बात कर सकते हैं आपस में, ऐसा लगेगा वो दोनों एक because it is v a with respect to b is at rest, b a matlab b with respect to a is at rest, after 1 hour distance puchunga to bolenge distance is zero, they have covered the same distance, ek ghante mein isne bhi 100 kilometer isne bhi 100 kilometer, therefore there is no distance, or with the relative velocity se karenge to velocity zero therefore no distance, okay, to ye dekho b a b hai na velocity of a with respect to jo aata hai usko negative kar dega to v a minus v b VA is 100, VB is 60, so that means 40, positive answer 40 means yahi direction, yahi direction, yahi direction, means A is going ahead to the right with speed of 40 km per hour, that means after 1 ghanta A is ahead of B by 40 km. Now, ulta dekho, VBA, velocity of B with respect to A,
मतलब अभी हम लोग एक और एस पे लाएंगे तो एक और एस पे लाने के लिए 100 यहाँ डालेंगे तो इट विल कम टू रेस्ट. इधर 100 डालेंगे तो बी विल बिकम 40 है बाजू, क्योंकि इधर 100 उधर 60 तो 40. इधर माइनस 40 मींस डायरेक्शन इज चेंज. ये दोनों पॉजिटिव लिया था इसका नेगेटिव कर रहा हूं. बी इज गोइंग टुवर्ड्स लेफ्ट बाय 40 तो इन 1 आवर इट विल ट्रैवल 40 किलोमीटर. तो बी इज ए इज अहेड ऑफ बी बाय 40 किलोमीटर. ए यहां पे पहुंच जाएगा और बी पीछे चला जाएगा. आंसर विल रिमेन द सेम. इज दिस क्लियर? यस सर. ये कॉपी किया सभी ने? कॉपी किया? बोलो बोलो. यस सर. ओके अभी है ना हम लोग एक प्रॉब्लम करते हैं इसके ऊपर. ओके बहुत इजी है यार ये प्रॉब्लम ही तुम लोग भूल जाते हो. लेकिन व्हाट आई डोंट लाइक इज यू कीप फॉरगेटिंग. ओके ये कॉपी कर लिया क्या आपने? ये कॉपी किया क्या? यस सर. ओके अभी एक प्रॉब्लम देखो आप लिखिए तो यू विल अंडरस्टैंड. लिखो अ कार मूविंग एट अ स्पीड ऑफ 10 मीटर पर सेकेंड. Car moving at 10 meter per second on a straight road is ahead of car B. Ahead of car B moving in the same direction at 6 meter per second. Find the number one velocity of A with respect to B. And number two, velocity of B with respect to A. Abhi less than 1 minute. We are having less than 1 minute. Dekho. A. B. एकदम इजी है. वी ए बी वेलोसिटी ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी विल बी वॉट माइनस वॉट? हुसैन ए माइनस बी. दैट इज राइट. वी ए velocity